लिटिल पपी। लिटिल पपी। अभी एक राउंड कंप्लीट किया फिर भी चैन नहीं आ रहा। अभी उसको उठा दिया। कैसा है देखो। पपी। हे भगवान, ये कितना मस्त सो रहा है। कोई देखना ब्याज ना आए, देखते रहना ब्याज ना आए, मरना नहीं मेरे को। अभी वो घूम के वापस आ गया देख। वही वो कब से यही कर रहा है। इसका थर्ड राउंड है। सबको परेशान कर रहा है। लेट गया। अभी आ जाएगा वापस। ये बेचारा। ये तो बहुत ही आराम से सो रहा है साइड में। काफी है नहीं वीडियो।